अस्सलाम वालेकुम गाइस। और आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद है अल्लाह का रहम व करम से आप लोग खुश होंगे, सब खैरियत से होंगे और अपनी फैमिली के साथ में खुशहाल होंगे। तो चलिए, जैसा आप देख रहे हैं, आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन फ्राई। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम चिकन धो के साफ करके इसको रखा हुआ है। तो चलिए इसके हम मसाले की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है, इसमें हम डालेंगे बिस्मिल्लाह एक वाइट डाल देंगे। ये थोड़ा सा मेरा इसमें कलर मिक्स हो गया है। और हम इसमें हम डाल देंगे बिस्मिल्लाह 1 चम्मच छोटा चिली फ्लेक्स डाल देंगे। और एक थोड़ा सा ज़्यादा चम्मच से हम चाट मसाला डाल देंगे इसमें बिस्मिल्लाह। आधे चम्मच मैंने यहाँ पे गरम मसाला लिया, ये भी हम डाल देंगे इसमें। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे फूड कलर लिया है, ये भी हम डाल देंगे। और ये नमक टेस्ट के हिसाब से है, आप अपने हिसाब से लीजिएगा, तीखा कम ज़्यादा भी आप कर सकते हैं। और आधी चम्मच मैंने यहाँ पे ब्लैक पेपर पाउडर लिया है, ये भी मिक्स कर लेंगे। और 1 चम्मच छोटी मैंने यहाँ पे रेड चिली पाउडर लिया है, ये भी हम मिक्स कर देंगे। और 1 छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे जीरा पाउडर लिया हो, कुटा हुआ जीरा पाउडर है ये मेरा, ये भी हम डाल देंगे बिस्मिल्लाह। और 1 बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे कॉर्नफ्लोर लिया हुआ है। आप इसकी जगह पे चावल का आटा या फिर बेसन भी मिक्स कर सकते हैं। तो चलिए 1 चम्मच बड़ा इसमें हम मैदा डाल देंगे। तो चलिए अब और 1 चम्मच इसमें हम एक नींबू का रस डाल देंगे बिस्मिल्लाह। और इन मसालों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। 1 चम्मच इसमें बड़ा हम लहसुन अदरक का पेस्ट भी डालेंगे। तो चलिए अच्छे से अपने मसाले हम मिक्स करेंगे। अभी ये देखिए हमारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें हम अपना चिकन मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये हमारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं चिकन में अच्छे से। अब इसे हम चिकन को 2 घंटे के लिए रख देंगे मैरिनेट होने के लिए, इसको मिक्स होने के लिए मसाले, ताकि इसमें अच्छे से एक जोड़ हो जाए हमारे अंदर तक। अगर आपके पास में टाइम हो तो आप इसको 4 से 5 घंटे के लिए भी रख सकते हैं। जितना ज़्यादा रखेंगे उतना ही इसका टेस्ट ज़्यादा बढ़ेगा। चलिए फिर बिस्मिल्लाह। चिकन में थोड़ा सा हम इसमें विनेगर भी डाल लेंगे, थोड़ा सा हम विनेगर भी डाल देंगे 1 चम्मच, ताकि अंदर से जूसी और सॉफ्ट बन के तैयार हो। ये मसाले में मुझे मिक्स करना था, मैं भूल गई थी, इसके लिए चलो अभी याद आ गया तो मैं मिक्स कर रही हूँ। अब इसे हम 2 घंटे के लिए रख देंगे अच्छे से। तो चलिए गाइस, अभी हमारे चिकन को मसालों में लगा के 2 घंटे हो गए हैं। तो इसको हम फ्राई करने का भी तैयारी कर रहे हैं यहाँ पे। तो मैंने एक पैन में यहाँ पे तेल चढ़ा दिया, गरम होने के लिए रख दिया। जब गरम हो जाएगा तो अपना हम चिकन इसमें फ्राई करते हैं। तो चलिए अभी देखिए हमारा ये तेल यहाँ पे गरम हो गया है। मैंने यहाँ पे गैस के फ्लेम को मीडियम रखी हुई है। ज़्यादा हमें चिकन को पास में नहीं फ्राई करने के लिए रखना है, दूर दूर ही हम रखेंगे, नहीं तो ये आपस में फिर चिपक जाएंगे। तो चलिए जितने आएंगे एक बार में उतने ही हम फ्राई करेंगे, इस तरह नहीं फ्राई करेंगे इसमें। तो मैंने गैस फ्लेम को यहाँ पे मीडियम स्लो ही रखी है। मैं इसलिए बार बार बता रही हूँ कि आप लोग भी पहले इसको गैस मीडियम पे फ्राई करें, बाद में फिर 2-3 मिनट के लिए हम फास्ट गैस पे इसको फ्राई करेंगे। देखिए हमारा चिकन कितने अच्छे से फ्राई हो रहा है। अभी हम इसकी साइड चेंज कर देंगे। ये देखिए अच्छे से इधर फ्राई हो चुका है। अब दूसरे साइड से भी मैंने फ्राई कर लेंगे, कलर आने तक, इसमें अच्छे से पकने तक हमारा चिकन। तो चलिए गाइस, अभी हमारे ये चिकन
तो ये हमारा चिकन अभी देखिए बिस्मिल्लाह फ्राई हो चुका है। इन्हें अब हम निकाल लेंगे प्लेट में अच्छे से। इन्हें मैंने यहाँ पे 13 से 14 मिनट फ्राई किया गैस मीडियम करके। अब बीच बीच में मैंने अपनी गैस को फास्ट भी किया हुआ था, थोड़ा थोड़ा टाइम के लिए, ज़्यादा टाइम के लिए नहीं मैंने फास्ट किया था। तो चलिए अब इन्हें हम निकाल रहे हैं प्लेट में और आपको हम इन्हें सर्व करके बताते हैं। फिर फ्राई करते समय मैंने अपने चिकन को ज़्यादा चलाया नहीं है, ज़्यादा चलाने से इसका मसाला निकल जाता है। इसके लिए मैंने इसको जब मेरा ये हल्का फ्राई हो गया तभी मैंने इसको चलाया, इसमें घुमाया है, मतलब पलटी किया है। तो चलिए अब इन्हें मैं निकाल रही। तो चलिए गाइस, हमारा चिकन फ्राई खाने के लिए तैयार हो चुका है, बिल्कुल जूसी और क्रिस्पी बनके। ये देखिए, मैं आपको थोड़ी इसकी आवाज़ सुनाऊंगी। ट्रेन आ रही तो आपको आवाज़ नहीं आएगी मेरे चिकन की, थोड़ा जाने दो उसको। मैंने जैसे आप लोगों को बताया कि मैं रेलवे ट्रैक के पास में रहती हूँ, यहाँ पे ट्रेनें आया जाया करती हैं। पूरे हिंदुस्तान की ट्रेनें यहाँ से आती जाती हैं, लखनऊ से कलकत्ता, कलकत्ता से मुंबई, हर जगह, अहमदाबाद, हर जगह की ट्रेनें यहाँ पे आती हैं। तो चलिए अब देखिए आप लोग, आई आवाज़। ये ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल जूसी सॉफ्ट बन के तैयार हुए हैं। खाने में तो इतने टेस्टी हैं कि आप अगर इन्हें एक बार खाएंगे तो आप अपने आप को रोक नहीं पाएंगे इन्हें बार बार खाने से। तो चलिए गाइस, मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, चिकन हमारा अंदर से बिल्कुल गल चुका है। ये देखिए कितना जूसी, ये देखिए कितना जूसी लग रहा है देखने में, बिल्कुल सॉफ्ट है अंदर से, ऊपर से उतना ही क्रिस्पी है। तो चलिए गाइस, आप लोग भी खाइए और मुझे कमेंट में बताइए, बनाइए कि आप लोगों को ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर खाने के बाद में आप लोगों को पसंद आ रही है तो मुझे लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और मुझे अपना प्यार दीजिए, अपने दिलों में ज़्यादा से ज़्यादा जगह दीजिए, ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियो बनाते रहूं और मेरा हौसला भी बढ़े। तो चलिए गाइस, अल्लाह हाफिज़।